वेब सीरीज की कहानी सेटअप है गोवा के एक स्मॉल टाउन में, जहाँ पे एक हॉन्टेड विला है जिसका नाम है बार्डेस विला, जिसकी पास्ट स्टोरी काफी ट्रेजिक और हॉन्टिंग है, जो कि ब्लैक मैजिक और हॉरर से जुड़ी हुई है। कई सारी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज भी हुई हैं जो आपको इस सीरीज में देखने मिलेंगी। उसमें कुछ नए गेस्ट आते हैं और उनके आने के बाद कुछ मर्डर्स होने शुरू हो जाते हैं जो कि काफी मिस्टीरियस हैं और पैरानॉर्मल तरीके से हुए हैं, और पुलिस और डॉक्टर्स भी उसका पता नहीं लगा पा रहे हैं। साथ ही साथ कुछ क्यूरियस बच्चों का ग्रुप है जो कि स्कूल में पढ़ता है, लेकिन उन्हें घोस्ट बस्टिंग और घोस्ट हंटिंग का शौक है कि वो भूत को ढूंढ रहे हैं एक मिस्टीरियस बुक पढ़ के। और बुक में क्या स्टोरी है ये भी आपको इस सीरीज में देखने मिलती है। सीरीज का नाम है टाइपराइटर, जो 2019 में नेटफ्लिक्स पे रिलीज हुई थी। इसके 5 ही एपिसोड थे, 40 to 45 मिनट्स ईच। ये एक हॉरर सस्पेंस थ्रिल वेब सीरीज है जिसे सुजॉय घोष ने बनाया है, जो अपनी मिस्टीरियस सस्पेंस और थ्रिल मूवीज के लिए जाने जाते हैं।